कि मुस्कुरा कर चलते हैं, हर गम छुपा कर रखते हैं, अपने दिल को सबसे बचा कर रखते हैं, और हमारे दिल को सुकून है भी या नहीं यह तो खुदा ही जाने। कि हमारे दिल को सुकून है भी या नहीं यह तो खुदा ही जाने। हम लड़के हैं जनाब, अपने आंसू सबसे छिपा कर रखते हैं। शुरुआत करता हूं कि अगर हो इजाजत तो मैं तुझे थोड़ा करीब से देख लेता हूं। कि अगर हो इजाजत तो मैं तुझे थोड़ा करीब से देख लेता हूं। आज चांद के साथ छत पर जाकर मैं चांद देख लेता हूं। कि अगर हो इजाजत तो मैं तुझे थोड़ा करीब से देख लेता हूं। आज चांद के साथ छत पर जाकर मैं चांद देख लेता हूं, और उस चांद को गुरूर है कि मेरे जैसा रोशन कोई नहीं। मैं आसमान वाले चांद की बात कर रहा हूं। कि उस चांद को गुरूर है कि मेरे जैसा रोशन कोई नहीं। जरा मेरे बगल में देख, तेरा गुरूर तोड़ देता हूं। अब मैं शायरी पे आता हूं कि मेरी निगाहें जिस तस्वीर को देखने के लिए तरसती है, उस तस्वीर को मैं देखता रहता हूं। मैं अक्सर तनासा खुद में खोया रहता हूं। कभी नजदीकियों से तुझे देखा नहीं, कभी हाथ लगाकर तुझे छुआ नहीं। वो माथे की बिंदी, वो कशिश अदाएं, एक चांद के मुखड़े को मैं सिर्फ खिड़की से देखता रहता हूं। मैं अक्सर तनासा खुद में खोया रहता हूं। अब मैंने लड़कियों की तरफ से कुछ फील करके लिखा है, जैसा कि आपने कहा था। फील करके लिखा है, हाँ। ठीक है। दो शायरा है कि देखकर प्यार मोहब्बत का हिसाब मांगता है, अजीब लड़का है जनाब, जमाने के सामने मुझे बदनाम करता है। कि देखकर प्यार मोहब्बत का हिसाब मांगता है, अजीब लड़का है जनाब, जमाने के सामने मुझे बदनाम करता है। जब भी मैं उससे खैरियत पूछती हूँ, उसके चेहरे पर चार चांद लग जाते हैं। जरा सी मैं रूठ क्या जाऊं, उसके चेहरे बड़ी आसानी से उतर जाते हैं। उसने इश्क लिखना मुझी से सीखा है, तभी तो उसके लिखे हुए अल्फाज दिलों की गहराई तक पहुंच जाते हैं। एक और है कि तूने अपना दर्द बताया जमाने को, पर तूने मुझ पर थोड़ा भी रहम नहीं खाया। तूने जो इश्क लिखा था सब झूठा था, तू कभी सच लिख ही नहीं पाया। खैर तूने मुझे बदनाम किया जमाने में, साथ ही मोहब्बत को भी बदनाम कर दिया। तेरे लिए मैं पलके भिगो कर आई थी, पर तूने मुझे अपनाने से साफ इनकार कर दिया। अब लड़कों की तरफ से ही लिखा है, हम लड़के के पीछे रहे। कि मुस्कुरा कर चलते हैं, हर गम छुपा कर रखते हैं, अपने दिल को सबसे बचा कर रखते हैं, और हमारे दिल को सुकून है भी या नहीं यह तो खुदा ही जाने। कि हमारे दिल को सुकून है भी या नहीं यह तो खुदा ही जाने। हम लड़के हैं जनाब, अपने आंसू सबसे छिपा कर रखते हैं। एक शायरी सुनना गांव की लड़की के ऊपर। कि मेरी गली से गुजरती है कि गांव की लड़की, मेरी गली से गुजरती है कि गांव की लड़की, आंखों में काजल माथे पर काला टीका लगा रखा है। कि मेरी गली से गुजरती है कि गांव की लड़की, आंखों में काजल माथे पर काला टीका लगा रखा है। उसकी सादगी की मैं क्या ही बात करूं, उसने एक लड़के को शायर बना रखा है। अब एक शायरी सुनना थोड़ी हटके। तेरा हंसता चेहरा और तेरी चाल देखकर ये जमाना दीवाना हो जाता है। एक आशिक ने तुम्हारी आंखों में क्या देखा, वो रात दिन बैठकर नज़में लिख जाता है। कि तेरा हंसता चेहरा और तेरी चाल देखकर ये जमाना दीवाना हो जाता है। एक आशिक ने तुम्हारी आंखों में क्या देखा, वो रात दिन बैठकर नज़में लिख जाता है। और तुम छत पर जाकर चांद क्या देखती हो, तुम छत पर जाकर चांद क्या देखती हो, तुम्हें क्या आईने में नजर नहीं आता है। धन्यवाद। अब नज्म पर आता हूं मैं। तुम्हारे दीदार से मैं अपने किरदार को संवार कर रखता हूं, मैं दुनिया से छुपा के तुम्हें अपनी पलकों पर बैठा कर रखता हूं। कि तुम्हारे दीदार से मैं अपने किरदार को संवार कर रखता हूं, मैं दुनिया से छुपा के तुम्हें अपनी पलकों पर बैठा कर रखता हूं। और मेरी गजलें सुनने वालों, तुम्हें क्या पता, एक चांद के टुकड़े को मैं अपनी बाहों में सुला कर रखता हूं। कहीं उसकी नींद खुल न जाए, कहीं उसकी नींद खुल न जाए, मैं अपनी धड़कन रोक लेता हूं। कि कहीं उसकी नींद खुल न जाए, मैं अपनी धड़कन रोक लेता हूं। और ये दुनिया रात को क्या देखती है, मैं तो दिन के उजाले में सितारा देख लेता हूं। ये सब बातें एक शायर की तरह मैं भी अपनी गजलों में बोल देता हूं। कि ये सब बातें एक शायर की तरह मैं भी अपनी गजलों में बोल देता हूं। और मेरी आंखों से दरिया बहता है, क्योंकि एक ही ख्वाब में हर रोज खुली आंखों से देख लेता हूं। मैंने एक गजल लिखी थी, थोड़ी इमोशनल टाइप है। मेरे घर का शीशा टूटकर बिखर गया होगा, जरा गौर से देखो वो शख्स अंदर से टूट गया होगा। कि मेरे घर का शीशा टूटकर बिखर गया होगा,
जरा गौर से देखो, वो शख्स अंदर से टूट गया होगा। खुशियों का चिराग जलाया, कमरे को रोशन किया मैंने, एक आंधी आई और कमरे में अंधकार हो गया। सच्चाई से वाकिफ कोई नहीं, मेरे दुखों पर आंसुओं का पहरा हो गया। कि सच्चाई से वाकिफ कोई नहीं, मेरे दुखों पर आंसुओं का पहरा हो गया। मेरा साथ निभाने वाला चाहिए था मुझे, और मेरा हर रोज आईने से सामना हो गया। मैं तो खुद में खोया रहता था, रोज कुछ लिखने का बहाना हो गया। कि मैं तो खुद में खोया रहता था, रोज कुछ लिखने का बहाना हो गया। एक दिन मैं घर से बाहर नहीं निकला, लोगों ने सोचा पागल दीवाना था, मर गया होगा। धन्यवाद। एक नज्म है एक और, कि तुम्हारे बिना एक सफर अधूरा रह जाएगा। जो ख्वाब मैंने तुम्हारे साथ देखा है वो कभी मुकम्मल हो नहीं पाएगा। और इस खत को बिना पढ़े अगर तुमने जला दिया, मेरे द्वारा लिखा इश्क का हर पन्ना जलकर राख हो जाएगा। जब भी वो खुद को आईने में देखेगा, खुद की आंखों में कभी देख नहीं पाएगा। जख्म इतना गहरा होगा कि वो कभी सह नहीं पाएगा। और बादल बरसेंगे तो एक बार रुक ही जाएंगे, वो इतना बरसेगा कि खुद को कभी रोक नहीं पाएगा। मेरे बगैर तू खुश है तो तेरा जीवन खुशहाली में कट जाएगा। तेरा आशिक कहानियां सुना सुना कर सिर्फ एक किस्सा बन जाएगा। कि मेरे बगैर तू खुश है तो तेरा जीवन खुशहाली में कट जाएगा। तेरा आशिक कहानियां सुना सुना कर सिर्फ एक किस्सा बन जाएगा। और ये जो मैं लिख रहा हूं, ये पढ़कर तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं आए, कि ये जो मैं लिख रहा हूं, ये पढ़कर तुम्हारी आंखों में आंसू नहीं आए, तो समझ लेना कि एक शायर नज़्में लिख लिख कर ही मर जाएगा। तुम्हारी जब शादी होगी, तुम्हारे शोहर से सब कुछ छुप ना पाएगा। तुम्हारे दिल में छुपे इश्क के पन्नों को खुलने से ये वक्त भी रोक नहीं पाएगा। और आंखों से आंसू इतने बहेंगे, मेरी तरह तुम्हारा शोहर इन पलकों को पहुंच नहीं पाएगा। खैर, वक्त गुजरेगा, तुम भी सब कुछ भूल जाओगी, तुम्हारा शोहर भी सब कुछ भूल जाएगा। अपने बेटे को जब तुम पुकारोगी, मेरे ही नाम सामने आएगा। और मोहब्बत के किस्से जब तुम्हें याद आएंगे, था कोई पागल दीवाना, तुम्हें याद आएगा। एक लास्ट शायरी है कि प्यार, मोहब्बत, इश्क के जितने भी वर्ड है, इन सब पोइट्री मेरी जितनी भी, उसका सार यही है। शायरी, लास्ट शायरी है कि समंदर में डूबने वाली हर कश्ती का कारण मौसम खराब नहीं होता। जिस इंसान को जितना बनाया जाता है वो इंसान इतना बुरा नहीं होता। और खुशियों का सवेरा होता है उसकी जिंदगी में, बस रात का अंधकार कभी जाता नहीं। इश्क तो बहुत लिखता है पन्नों पर माँ के अलावा मोहब्बत वो किसी को मानता नहीं।